बहुत सड़क छान ली, अब दुनिया को धूल चटाना है। गांव या शहर को नहीं, दुनिया को पीछे छोड़ना है, दुनिया को। इतने बल से जीत तो बलजीत की ही होगी। पत्थरों पर तो खूब चलाया है, अब दुनिया के सामने चलाएंगे। Now for the first time, watch Indian truck drivers race the best truck India has known on the global stage. Tata Motors T1 Prima Truck Racing. Let's go trucking.